खासियत है मेरा नमस्कार जय हिंद साथियों। आज आप देख सकते हैं सारस्वती नगर में भारी वर्षा जिसमें ओले ही ओले आप देख सकते हैं काफ़ी यहाँ पर पड़े हैं। तकरीबन 25-30 मिनट आप देखिए 25-30 मिनट यहाँ पर ओले की पूरी बारिश हुई है। ये आप देखते हैं क्या होगा परमात्मा दे। तो